वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज हम इस मॉडल के बारे में बात करने जा रहे हैं, वो है आईटेल का विजन V1 प्लस। हाल ही में कंपनी ने नया मॉडल लॉन्च किया है जिसकी 332 GB रैम मेमोरी है और इसके अलावा फिंगरप्रिंट है। 5000 एम्पेयर की इसके अंदर मेगा बैटरी है और बहुत ही क्लासी लुक है इसकी, जिसको आपके सामने अनबॉक्स कर रहे हैं और आप देखेंगे माशाल्लाह इसकी कैसी प्यारी लुक है। इसके अलावा इसकी कंपनी ने इसकी प्राइस बहुत ही कम रखी है। यहाँ पे प्राइस 15,000 रुपये में डिटेल प्राइस है। ब्लू कलर और आईफोन के तर्ज पर इसके बैक कैमरा ग्लास डिज़ाइन किए गए हैं। 3.5 इंच का की डिस्प्ले है। इस मॉडल की चलने की सलाहियत में अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि हाँ ये दूसरे मॉडलों के मुकाबले साबित होगा। और इसका जो प्रोसेसर है 1.6 गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर है और जो इसका सॉफ्टवेयर है काफ़ी बहुत कमाल सॉफ्टवेयर है। और इसके अंदर जिसमें चार्जर एंट्री और डाटा केबल मौजूद है और इसके अलावा इसके अंदर वारंटी कार्ड है, वारंटी है। बहुत ही अच्छा ट्राई करके देखें, अच्छा